तो हेलो दोस्तों, ये हमारी बाइक में बैठना एक में इसका नीचे से ये इंजन का नीचे से टूट गया है, देख सकते हैं। तो इसे रिप्लेस कैसे करेंगे ताकि जो मिट्टी कचरा वो इंजन पे ना बैठ पाए। तो उसके लिए हम इसे सारा खोल लेंगे दोस्तों। तो दोस्त ये हमने इसके ये खोल लिया, लाया हमें ये पीवीसी सीट दोस्तों। हम इसे इसमें रिप्लेस करेंगे दोस्तों। तो उसके लिए इसका साइज मापना बहुत ज़रूरी है दोस्तों। देख पा रहे हैं, इसका साइज माप लेते हैं अच्छे से, कैसे कैसे का हो गया। ये साइज माप लिया दोस्तों हमने। जो है यहाँ कटिंग दोस्तों। देख पा रहे हैं, थोड़ा मेरे हाथ तो हो पे तेरा फोटो फाड़ मेरे तो इतना भी करता है।
काम तो हाथ में करना है। ਕੱਲਾ ਤੇ ਜਾਣ ਤੋਰਿਆ ਮੰਮਾ ਕਹਿੰਦੇ ਮੰਮੀ ਨੂੰ ਲੈ ਜਾਣਾ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕੱਲਾ ਤੇ ਜਾਣ ਤੋਰਿਆ देख सकते हैं दोस्तों। इसका माप माप बना लिया दोस्तों।
अभी आते हैं तो